ऑफ मैट्रिक स्पेसेस. सो ए मैट्रिक स्पेस एम कैप डी कैप इज कॉल्ड कंप्लीशन ऑफ एम डी इफ एम कैप डी कैप इज कंप्लीट मैट्रिक स्पेस एंड देयर एग्जिस्ट एन आइसोमेट्री फाई फ्रॉम एम डी टू एम कैप डी कैप सच दैट फाई एम क्लोजर इज इक्वल टू एम कैप दैट इज फाई एम इज डेंस सबसेट ऑफ एम कैप. ओके सो let us start. So now today is 28 01. सर ग्रीन पेन से मत लिखिएगा ना सर, प्रिंट आउट नहीं निकलता है सर. अच्छा ठीक. So let us come to the red. Now suppose MD is a metric space. So let MD be a metric space. If M is complete, then what will you do? Then take M cap to be M and D cap to be D. Suppose MD is not complete. Is not a complete metric space. Metric space. Okay, then what we want is that we want to complete this metric space. We want a completion of this metric space. So what we will do is that consider M tilde is the set of all Cauchy sequences of points मतलब elements of M, यानी M के अंदर जितने possible Cauchy sequences हैं उनको हम इकट्ठा कर रहे हैं. ठीक है, तो क्या हो गया M cap, क्या हो गया एक सेट हो गया. क्या चीज सर, M closure है क्या? नहीं नहीं M tilde कुछ भी सिंबल ले सकते हो, M bar लिख सकते हो, M tilde हमने यहाँ लगा दिया. This is M tilde. This is the set of all Cauchy sequences of points of M. तो M के जो points हैं, उन पर हमने Cauchy sequences बनाया है. So you may write it like this. This is the set of xn such that xn. This is Cauchy sequence in M. So इस Cauchy sequence के set को collect कर लिया. Now define a relation on this set of Cauchy sequences. Define a relation. Suppose I am denoting the solution by this tilde on M tilde as we will say that a sequence x is equal to xn is related to another sequence y, which is yn. Let us denote it like this. If and only if limit n is going towards infinity, distance between xn and yn is going towards zero. Okay, so we will say that two sequences are related if the distance between the points of the sequences, corresponding points of the sequences, is going towards zero. Then we will say that two sequences are related. So my first claim is that this is an equivalence relation on M tilde.
सो हम अब कर रहे हैं इसको, और आप भी मेरे साथ इसको करिए, अपनी कॉपी पे इसको करिए. सो लेट अस वेरीफाई दैट दिस इज एन इक्वल इंसुलेशन. सो लेट अस प्रूफ ऑफ क्लेम. सो फर्स्ट वी विल चेक द रिफ्लेक्सिविटी. सो reflexive is this relation is reflexive. Let us see. So x is equal to xn humne liya, and is it related to xn? So d of xn, xn if you will take, then it is what? Zero. So limit n is going towards infinity, this will also be zero. So what does it mean? So given a this in m tilde, this is happening, so we can say that x is related to x. Is it okay? Yes sir. Now suppose x is related to y, so we want to see the symmetricity. So x is xn and this is related to y, which is yn. So what does it mean? This implies the distance between xn and yn is equal to zero as limit n is going towards infinity. So this is same thing, because by the definition of distance map we can write it like this: limit d of yn xn is equal to zero as n is going towards infinity, and this implies that y is related to x. So this relation is also symmetric. Now is this relation is transitive? So let us see whether this relation is transitive or not. So transitive. So suppose x is related to y and y is related to z, where x is equal to xn, y is equal to yn, and z is equal to zn. These are three sequences in m tilde. Okay, so what we want to show is that x is related to z. Now what is the distance between xn and zn? So this distance is less than equal to the distance between xn and yn plus distance between yn and zn. And let us take the limit on both the sides, then what will happen? Limit n is going towards infinity, d of xn zn is less than equal to limit n is going towards infinity, d of xn yn plus limit n is going towards infinity, d of yn zn. But as we know that x is related to y, so distance between xn and yn is zero as n is going towards infinity, and similarly the distance between y and zn is going towards zero as n is going towards infinity. So the left hand side is zero. So sorry, right hand side is zero. So it means this implies the distance between, so this distance between xn zn limit n is going towards infinity is equal to zero, and this implies x is related to z. So this relation is also transitive, hence, and this proves the claim. This proves the claim. So what does it mean? This m tilde greater than equal to less than equal to zero. हाँ तो distance तो negative नहीं हो सकता, इसलिए sir zero ले लिए हैं. Distance is always positive. Sir triangular inequality को एक बार explain कीजिए ना फिर से. मतलब सर ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी ये जीरो कैसे आ गया सर, जो रख क्लियर नहीं हुआ. अच्छा ये क्लियर है, ये इनइक्वालिटी में तो कोई दिक्कत नहीं है? नहीं सर, नहीं यहां तक नहीं इशू है. दोनों साइड लिमिट ले सकते हैं? हाँ सर. इसमें भी कोई इशू नहीं है? नो सर. प्रॉब्लम है लिमिट कैसे जीरो आ रहा है. यस सर. देखो हमने माना है कि x इज रिलेटेड टू y, सो xn और yn के बीच की डिस्टेंस as n is going towards infinity, zero आएगी.
ये गिवन है। ट्रांजिटिविटी में क्या लेते हैं, दो चीज लेके चलते हैं कि ये और ये चीज हो रही है, तो हमको दिखाना क्या होता है, एक्स और जेड रिलेटेड होता है। इसी तरह वाई और जेड रिलेटेड है, इसका मतलब ये लिमिट क्या होगी, जीरो होगी। सो ये दोनों राइट साइड की लिमिट जीरो हो गई, जीरो प्लस जीरो क्या हो गया, जीरो हो गया। एंड दिस नंबर इज लेस देन इक्वल टू जीरो, बट दिस नंबर इज ऑलवेज पॉजिटिव, सो लिमिट विल ऑलवेज बी नॉन नेगेटिव। सो बट लिमिट इज लेस देन इक्वल टू जीरो, सो इट हैज टू बी जीरो। ठीक है? यस सर। ठीक, सो क्या हो गया, इक्विवेलेंस रिलेशन हो गया। सो इक्विवेलेंस रिलेशन क्या करता है, इक्विवेलेंस रिलेशन हमेशा सेट को पार्टीशन करता है। किसमें पार्टीशन करता है, इक्विवेलेंस क्लासेस में पार्टीशन करता है। सो इसको लिख लेते हैं, दस दिस इज एन इक्विवेलेंस रिलेशन, रिलेशन ऑन एम टिल्ड। सो नाउ व्हाट कैन वी डू इज दैट, टेक ए सेट m cap as m tilde, this मतलब set of all equivalence classes of m tilde। ये इसको notation है, इसको ऐसे बोलते हैं, quotient कर दिया isolation से, मतलब हमने क्या कर दिया, equivalence classes का collection ले लिया, such that x belongs to m। ठीक है, तो हमारे पास क्या था, x belongs to m tilde। So what we have is that हम लोग ने set m से start किया, एम से हम लोग कहाँ आए, सेट ऑफ ऑल कोसी सीक्वेंसेस में एम टिल्डा, और इसके ऊपर एक इक्विवेलेंस रिलेशन डिफाइन किए, और फिर यहां से हम लोग आ गए सेट ऑफ ऑल इक्विवेलेंस क्लासेस पे आ गए। सो वेयर दिस इज इक्विवेलेंस क्लास, क्लास ऑफ एक्स अंडर दिस रिलेशन टिल्डा, नॉट डिफाइन d cap on m cap as follows, d cap of x and y। अब क्या है, हमको इक्विवेलेंस क्लास के बीच की डिस्टेंस निकालनी है। ठीक है, हम लोग सर इस m, हाँ सर टेक वाले सर एक थोड़ा उस सेंटेंस को सर एक बार रीड कर दीजिएगा। अच्छा ठीक है, हमने क्या किया कि हमारे पास एक इक्विवेलेंस क्लास, इक्विवेलेंस रिलेशन मिल गया m टिल्डा पे, तो हमने m कैप क्या बनाया, m कैप इज द सेट ऑफ ऑल इक्विवेलेंस क्लासेस ऑफ m टिल्डा। सो m कैप क्या है, सेट ऑफ ऑल इक्विवेलेंस क्लासेस ऑफ m टिल्डा। ये एक लिखने का तरीका है, सेट ऑफ ऑल इक्विवेलेंस क्लासेस को यूजुअली ऐसे लिख देते हैं कि हमने इस सेट को कोशेंट कर दिया इस रिलेशन से। ठीक है ना, देखो क्या हुआ, ये हमारे पास सपोज करो m टिल्डा है, m tilde पूरा बढ़ गया, किसमें बढ़ गया, इक्विवेलेंस क्लासेस में बढ़ गया, और एक एक इक्विवेलेंस क्लास से एक एक मेंबर हमने ले लिया और उसको यहां पे रख दिया। सो एक एक मेंबर लेके उसकी क्लास बनाया, तो क्या हो गया, पूरी इक्विवेलेंस क्लास मिल गई। सो अब m कैप क्या हो गया, इस पूरे सेट में ये जो क्लासेस हैं इनके करस्पॉन्डिंग एक एक एलिमेंट, एक एक क्लास हमने यहां पे ले ली, तो ये सेट हो गया m कैप। सर हम लोग इक्विवेलेंस, सर हम लोग इक्विवेलेंस रिलेशन का पार्टीशन क्यों करते हैं सर, इक्विवेलेंस क्लास बनाते हैं तो? इक्विवेलेंस रिलेशन का पार्टीशन नहीं करते हम लोग, सेट का पार्टीशन करते हैं। आप लोग ने पढ़ा होगा कि हर इक्विवेलेंस रिलेशन के करस्पॉन्डिंग एक पार्टीशन मिलता है, और हर पार्टीशन के करस्पॉन्डिंग एक इक्विवेलेंस रिलेशन मिलता है, है ना? तो हम लोग ने क्या किया, इक्विवेलेंस रिलेशन डिफाइन किया और इस इक्विवेलेंस रिलेशन से सेट को पार्टीशन कर दिया। अब पार्टीशन करने के बाद क्या बचा, इक्विवेलेंस क्लासेस बची, और उस इक्विवेलेंस क्लासेस को हमने कलेक्ट करके एक सेट बना लिया जिसका नाम है m कैप। और अब इस सेट के ऊपर हम लोग एक मैप डिफाइन कर रहे हैं d कैप। ठीक है, सो d कैप क्या है, डिफाइन d कैप, सो लेट मी राइट इट लाइक दिस, define d cap which is a map from m cap cross m cap to r as d cap of x and y
is equal to limit n is going towards infinity d of xn yn, where x is equal to xn and y is equal to yn, and both belongs to m tilde. ठीक है, एक एलिमेंट x लिया, एक एलिमेंट y लिया, और उनके करेस्पॉन्डिंग जो क्लास बनी उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो उन एलिमेंट्स के nth टर्म के बीच की जो डिस्टेंस है उस पे लिमिट लगा दिया, n is going towards infinity. ठीक है, now my claim is that d cap is well defined. डी कैप क्या एक मैप है ना, तो मैप वेल डिफाइंड कहने का मतलब ये मैप है, ये हम प्रूव करना चाह रहे हैं. क्यों प्रॉब्लम है इसमें, क्योंकि यहां पर क्या होता है कि कोई दो एलिमेंट अगर हम चूज करें, यहाँ पे अगर एक एक्स लिए, सपोज करो ये एक्स है और यहाँ पे कोई एक एक्स टेस्ट ले लिए, तो दोनों की क्लास सेम आती है. ठीक है ना, तो सपोज करो हमने लिया एक एक्स लिया जो कि एक्स टेस्ट से रिलेटेड है, और एक y लिया जो कि y डैश से रिलेटेड है. x डैश क्या है, x डैश भी एक सीक्वेंस है, सपोज करो इसके टर्म xn डैश से डिनोट कर रहे हैं, और y डैश भी एक सीक्वेंस है जिसके टर्म को हम लोग yn डैश से डिनोट कर रहे हैं, एंड y इज अ सीक्वेंस हुज टर्म इज डिनोटेड एज yn, एंड x इज अ सीक्वेंस हुज टर्म्स आर डिनोटेड एज xn. सो द प्रॉब्लम इज दैट इफ आई फाइंड, सो बिकॉज दे आर रिलेटेड, सो व्हाट डज इट मीन दैट द क्लास ऑफ x एंड द क्लास ऑफ x डैश are same, and this means the class of y and the class of y dash are same. But from the definition of distance, which the map d cap which we have defined above, it seems that if we determine the distance between x and y, this d cap of x and d cap xy, then it is limit n is going towards infinity and d of xn yn. But if I take in place of x and y, if I take x dash and y dash, then by definition its distance is limit n is going towards infinity d of x and dash and y and dash. So the problem is that this pair bracket x bracket y is same as the bracket x dash and bracket y dash. So the thing is that the value of their distance should also be same. So the thing is that are these two are equal? अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो ये map नहीं रह जाएगी. तो इसीलिए कह रहे हैं ये map है, यानी well defined कहने का मतलब ये check कर रहे हैं हम कि d cap is a map. ठीक है, तो अब हम लोग इसको दिखा सकते हैं कि अगर x y से x dash से related है और y y dash से related है, तो d cap of bracket x bracket y निकालें, या d cap of bracket x dash and bracket y dash निकालें, both are same thing. So this is something which we want to show. Am I clear at this point? आप लोगों को समझ में आ रहा है यहाँ पे? सर एक बार जरा वो लिखे हैं कि d cap is well defined, तो आप x and x sequence लिए हैं जाके x is related to x dash, और उसके बाद लिखे सर जो x एंड डैश सीक्वेंस लिए हैं, और फिर बाद में लिखे हैं कि x का जो इक्विवेलेंस क्लास है वो x डैश की इक्विवेलेंस क्लास के इक्वल है. हाँ, तो सर x और x डैश जो है वो दोनों xn से ही ना लिए गए हैं? x और x डैश दोनों सीक्वेंस xn से ही ना लिए गए हैं? नहीं नहीं, दो अलग अलग सीक्वेंसेस लिया, x सीक्वेंस लिया और एक x डैश सीक्वेंसेस लिया. x डैश के सीक्वेंस को हम xn डैश से डिनोट कर रहे हैं, और x के सीक्वेंस को xn से डिनोट कर रहे हैं, और हम कह रहे हैं दोनों सीक्वेंस रिलेटेड हैं. अगर दोनों सीक्वेंस रिलेटेड हैं तो मतलब दोनों एक ही क्लास में होंगे. यस सर. ठीक है, और इसी तरह से y और y डैश लिया, दोनों रिलेटेड हैं, मतलब दोनों एक ही क्लास से होंगे. लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये जो d की डिफिनीशन है वो देखने से ऐसा लग रहा है कि वो x और y पे डिपेंड कर रही है. तो मान लो हम x और y की जगह पे उस क्लास का कोई दूसरा एलिमेंट x डैश और y डैश ले लें, तो भी डिस्टेंस तो नहीं चेंज होनी चाहिए क्योंकि क्लास सेम है. Yes, sir. तो यही हमको चेक करना है, क्या अगर ऐसा हो गया, चेंज हो गया, तो मैप क्या हो जाएगी? मैप नहीं रह जाएगी, है ना, एक ही पॉइंट की दो इमेज मिलने लगेगी.
तो इसलिए हमको क्या चेक करना है कि अगर ये x और x डैश की क्लास बराबर है और y और y डैश की क्लास बराबर है तो दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो भी इक्वल आएगी। सर यानी कि हम लोग अभी दिखाने जा रहे हैं कि जो x डैश जो है तो डिस्टेंस d कैप ऑफ x x डैश और y डैश का इक्विवेलेंस क्लास वो इक्वल ले रहे हैं आप लिमिट n टेंड्स टू इंफिनिटी आर डिस्टेंस ऑफ x n डैश एंड y n डैश। अगर इसको हम दिखाते हैं कि ये लिमिट n टेंड्स टू इंफिनिटी d ऑफ x n y n है तब तो मैप डिफाइन हो पाएगी। हां अगर ये दोनों इक्वल आ जाएगा तभी ये मैप डिफाइन होगी। सो यस सर तो हमको यही दिखाना है ना। हां यही दिखाना है तो हम okay, दिखाएंगे कि ये दोनों इक्वल। चलिए अब देखते हैं ट्रायंगुलर इनइक्वालिटीज। हम लोग जानते हैं कि वी नो दैट d of x n y n is less than equal to d of x n dash sorry there is some problem, let me check. Okay, so we know that d of x and y n is less than equal to d of xn xn dash plus यहाँ पे क्या डाला xn dash extra डाला तो हम इसको लिख सकते हैं d of xn dash and yn और इसको भी हम लोग लिख सकते हैं d of xn xn dash plus अब देखो xn dash और yn में तो कोई comparison हम लोग को पता नहीं है। हम लोग क्या करते हैं इसको यहाँ पे xn dash और यहाँ पे yn dash लिख देते हैं प्लस d ऑफ yn डैश और yn लिख देते हैं। अब दोनों साइड लिमिट ले लेते हैं। सो नाउ व्हाट इज लिमिट n इज गोइंग टुवर्ड्स इंफिनिटिव d ऑफ xn yn इज लेस देन इक्वल टू लिमिट n इज गोइंग टुवर्ड्स इंफिनिटिव d ऑफ xn xn डैश प्लस लिमिट n इज गोइंग टुवर्ड्स इंफिनिटिव d ऑफ xn डैश yn डैश plus limit n is going towards infinity d of yn dash yn ठीक है। लेकिन एक चीज पता है कि xn dash और xn क्या है रिलेटेड है तो उसकी लिमिट क्या जाएगी xn x और x dash क्या रिलेटेड है सो इट्स लिमिट विल बी जीरो ठीक है। और इसी तरह से yn dash और yn क्या है y और y dash related तो ये लिमिट क्या आएगी जीरो आएगी। सो दिस इज लेस देन इक्वल टू जीरो प्लस लिमिट d xn dash yn dash प्लस जीरो ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो d cap है x और y की जो क्लास के बीच में वो लेस देन इक्वल टू हो गया डी कैप ऑफ एक्स डैश एंड वाई डैश की क्लास के बीच में। लेकिन जैसे हमने एक्सएन और वाई एन के लिए किया वैसे ही हम एक्सएन डैश और वाई एन डैश के लिए कर सकते हैं। तो सिमिलरली वी कैन शो दैट डी कैप ऑफ एक्स डैश वाई डैश इज लेस देन इक्वल टू डी कैप ऑफ एक्स वाई। So this simply means that d cap of xy is equal to d cap of x dash y dash. So both are equal. Is it okay? So we have shown that this map is well-defined map. Tell me yes or no? Yes, sir. Okay. अब हम लोग क्या दिखाएंगे कि ये एक मैट्रिक स्पेस है। सो नो माई नेक्स्ट क्लेम इज दैट क्लेम
एम कैप डी कैप इज ए मैट्रिक स्पेस, दिस इज ए मैट्रिक स्पेस, सो हाउ विल शो इट. सो डी कैप ऑफ एक्स एंड एक्स इफ यू विल टेक वेयर एक्स इज एन एलिमेंट एक्स एन इन एम टिल्डे एक्स इज ए कोसी सीक्वेंस. ओके सो हाउ दिस डिस्टेंस इज डिफाइंड बाय डिफिनेशन इट इज लिमिट एन इज गोइंग टूवर्ड्स इन्फिनिटिव डी ऑफ एक्स एन एक्स एन but d of x and xn is what? 0. So limit n is going towards infinity of 0. So it is 0. Okay. So this is one way. If x is equal to y, then distance is 0. Now, suppose x is equal to xn and y is equal to yn. These are two elements in M tilde. And d cap of x and y is equal to 0. What does it mean? It means limit n is going towards infinity d of xn yn is equal to 0. But if limit d n is going towards infinity d of xn yn is 0, it means what? This x is related to y, and if x is related to y, then the class of x is same as the class of y. So we have shown that if both class are equal, then distance is 0. And if distance is 0, then both class are equal. Is it okay? Now, yes, sir. Next thing is that we have to show the symmetricity. Okay, one more thing that it is always positive. That is clear because this is the limit n is going towards infinity d of x and yn. And this d is involved here, where d is a metric, so it is always greater than or equal to 0. Okay, so one thing I have not shown that d of xy is always, d cap of bracket x bracket y is always greater than or equal to 0. This follows from the definition. Now, symmetric property is also easy. Now, for above x and y, we can determine d cap of x bracket x and bracket y, where x is sequence xn and y is the sequence yn, cosy sequence. This is equal to limit n is going towards infinity d of xn yn, which is same thing as limit n is going towards infinity d of yn xn. And this is same thing as d cap of y and x. Is it okay? Now we will show the triangular inequality. Okay, so now take x is equal to xn, y is equal to yn, and z is equal to zn in M tilde, that is cosy sequences. Now, what is d of xn y, xn zn? This is less than equal to d of xn yn plus d of yn zn. This is the triangular inequality for the metric d, yn zn. So let me write zn here. Okay, now take the limit on both the sides. So what will happen? When you will take the limit n is going towards infinity in all the things, then this will become d cap of x and z. This will be less than equal to d cap of x and y plus d cap of y and z. Hence d cap is metric on M cap. So M cap is a metric space. Okay, is it okay?
नो प्रॉब्लम? नो सर। ठीक, अब हमको क्या करना है, हमको कुछ चीजें दिखानी है। सो नाउ वी आर टू शो, हमको दिखाना है कि एम कैप इज ए कंप्लीशन। सो नाउ वी आर टू शो, नाउ वी आर टू शो दैट एम कैप डी कैप इज कंप्लीशन ऑफ एम डी। एम कैप डी कैप इज कंप्लीशन ऑफ एम डी। ठीक है, तो इसको दिखाने के लिए क्या दिखाना होगा? वन थिंग, एक मैप हमको चाहिए फाई फ्रॉम एम टू एम कैप, सच दैट क्या होना चाहिए, फाई इज आइसोमेट्रिक। और क्या होना चाहिए, फाई एम क्लोजर इज इक्वल टू एम कैप होना चाहिए। एंड द थर्ड थिंग इज दैट एम कैप डी कैप इज कंप्लीट मैट्रिक स्पेस। So these are the three things which we are to show. These are the three things which we are to show. So first thing, isometry, then dense subset, and then M cap D cap is the complete metric space. The three things we are to show. So let us start with first thing. So now consider a map phi from M to M cap as phi of x, so for x in M, phi of x is defined as in the class of constant sequence. Constant sequence क्या होता है? Cosi होता है ना constant sequence. So yes, constant sir. Sequence is a cosi sequence, and because M tilde was the set of all cosi sequence, so there will be a class for this cosi sequence. So I consider the class for this cosi sequence. Now the claim is that phi is isometric. ये जो मैप हमने डिफाइन की, ये मैप एक आइसोमेट्री है, ठीक है? तो चलिए देखते हैं आइसोमेट्री है कि नहीं। सो डी कैप ऑफ फाइ एक्स एंड फाइ वाई, हाउ इज इट डिफाइंड? लिमिट, फाइ एक्स इज अ कॉन्स्टेंट सीक्वेंस, ईच टर्म इज एक्स, सो nth टर्म इज एक्स, एंड फाइ वाई इज ऑल्सो कोसी कॉन्स्टेंट सीक्वेंस, एंड nth टर्म इज वाई, सो डी वाई एन इज गोइंग टूवर्ड्स इंफिनिटी, बट यू कैन सी दैट एन इज नॉट इन दिस टर्म, डी ऑफ एक्स वाई एन इज नॉट इन्वॉल्व एनी वेयर इन दिस टर्म, सो दिस लिमिट विल बी डी ऑफ एक्स वाई, एंड दिस इंप्लाइज दैट दिस मैप इज ए, दिस मैप इज एन आइसोमेट्री। इज इट ओके? दिस मैप इज एन आइसोमेट्री। डू यू हैव एनी कंफ्यूजन एट दिस पॉइंट? यस सर, ये आइसोमेट्री कैसे हुआ एक बार फिर से बता दीजिए। आइसोमेट्री की डेफिनेशन रिकॉल कीजिए। आइसोमेट्री हम लोग बोलते किसको हैं? फाई एक मैप है एक्स से वाई में, इसको आइसोमेट्रिक कब बोलेंगे? अगर एक्स में डी वन से डिस्टेंस नाप रहे हैं, सो डी वन एक्स वाई शुड बी इक्वल टू, और वाई में अगर हम डी टू से डिस्टेंस नाप रहे हैं तो डी टू फाई एक्स फाई वाई। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाए तो इसको आइसोमेट्री बोलते हैं। एंड सो एज यू कैन सी हियर, फॉर ऑल एक्स वाई इन एम दिस कंडीशन इज सेटिस्फाइड हियर, सो दिस इज एन आइसोमेट्री। ओके, नाउ नेक्स्ट। यस सर। Yes. So next claim is that phi m is, phi m closer is equal to m cap. मतलब phi m क्या है? एक dense subset है, ठीक है? Phi m is a dense subset of m cap, ठीक है? चलिए अब इसको कैसे दिखाएंगे?
देखो डेंस सबसेट क्या होता है इसको समझने की चीज है. डेंस सबसेट का मतलब होता है, चलिए फिर से देखते हैं एक बार डेफिनेशन डेंस सबसेट की. व्हाट इज डेंस सबसेट? ए इज ए सबसेट ऑफ बी. ए इज डेंस मींस ए क्लोजर इज इक्वल टू बी. ठीक है ना, ए का जो क्लोजर होगा वो बी के बराबर आएगा. ए का क्लोजर बी के बराबर आएगा इसका क्या मतलब है कि अगर हम कोई पॉइंट ले लें बी में जो ए में ना हो, दिस इज बी माइनस ए, स्लाइस करके लिख रहे हैं इसका मतलब बी माइनस ए. सो एक्स हमने एक पॉइंट लिया है जो बी माइनस ए में है, तो अगर ये ए में नहीं है और बी ए क्लोजर के बराबर है तो इसका क्या मतलब हुआ, एक्स कहाँ है? एक्स जो है ए का लिमिट पॉइंट है, यही तो मतलब हुआ ना इसका. ए में तो है नहीं, ए क्लोजर में है. ए क्लोजर क्या होता है? क्लोज सबसेट, अगर कोई ओपन तो उसका क्लोज हो जाता. ए यूनियन ए डैश होता है ना. यस. अगर ए में नहीं है तो वो कहाँ है? सिर्फ ए क्लोजर में ही होगा. ए क्लोजर में कोई पॉइंट है और ए में नहीं है तो क्या होगा, एक लिमिट पॉइंट होगा. और एक लिमिट पॉइंट होने का मतलब है कि फॉर ऑल एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो बी एप्सिलॉन एक्स इंटरसेक्शन ए इज नॉट इक्वल टू फाइव. ठीक है ना, तो अगर हमको ये दिखाना है कि ए क्लोजर बी के बराबर है तो इतना दिखाना सफिशियंट है कि कोई एक्स जो कि ए में नहीं है उसके लिए हर एप्सिलॉन के रेडियस की हम वॉल बनाएंगे तो उस बॉल में कुछ पॉइंट्स ए के आ जाएंगे, यानी इंटरसेक्शन ए के साथ नॉन एम्प्टी होगा. इज दिस ओके? ओके सर. सो चलिए रिपीट कर दीजिए, नेटवर्क चला गया था सर. ओके सो फिर से देखो, अगर कोई पॉइंट ए में नहीं है बी में है और बी ए क्लोजर के बराबर है तो मतलब वो पॉइंट क्या होगा, ए डैश का पॉइंट होगा, है ना. ए डैश का पॉइंट होने का मतलब लिमिट पॉइंट होगा. उसका मतलब उस पॉइंट के अराउंड कोई भी रेडियस की हम बॉल बनाएंगे तो उसका इंटरसेक्शन ए के साथ नॉन एम्प्टी आएगा. यहाँ पे ये स्टार लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने पॉइंट ए में नहीं लिया है, तो स्टार लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं. ठीक है, तो इसका मतलब हमको क्या करना है, हमको भी यही काम यहाँ पे करना है. टेक ए पॉइंट, सो लेट अस प्रूव दिस क्लेम. टेक एंड एक्स, that is a sequence xn in m tilde such that x belongs to, the class of x belongs to m cap but it is not in phi m, phi m mein nahi hai. theek hai, लेकिन x क्या है, x इज ए कोसी सीक्वेंस. सो सिंस x इज ए कोसी सीक्वेंस, ए कोसी सीक्वेंस सो फॉर गिवन एनी एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो देयर एक्सिस्ट n इन n such that the distance between xn and xm is less than epsilon for all n m greater than equal to n. ठीक है, ये तो Cauchy sequence की definition है. Now, consider constant sequence xn. xn का एक constant sequence consider करो. ये क्या हो गया, xn का constant sequence हो गया. ये जो constant sequence xn हमने लिया इसकी जो class होगी वो कहाँ होगी, फाइव एम में होगी. फाइव एम के एलिमेंट क्या है, कॉन्स्टेंट सीक्वेंसेस ही है ना.
गिवन है एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो, हमको एक एन मिला सच दैट कि उस एन से ऊपर जाने पर या बराबर लेने पर एन को जो दो पॉइंट्स हैं उनके बीच की दूरी, सीक्वेंस के दो एलिमेंट के बीच की दूरी एप्सिलॉन से कम हो जाएगी, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने इस एन को फिक्स कर लिया, इस एप्सिलॉन के लिए जो एन मिला उस एन को फिक्स किया और एक्सएन का एक कॉन्स्टेंट सीक्वेंस बनाया। लेकिन कॉन्स्टेंट सीक्वेंस क्या होगा, वो फाइव एम की इमेज में होगा, क्योंकि फाइव एम क्या है, जो एम के एलिमेंट्स हैं उन्हीं से कॉन्स्टेंट सीक्वेंस बना बना के इमेज ली गई है। यहां तक क्लियर है, इज इट ओके? सर वो कॉसी सीक्वेंस के बाद बोले है ना सर, वो नहीं क्लियर हो रहा। अच्छा, एक्सएन कॉसी हो गया, नाउ कंडीशन, यस सर, एक्सएन कॉसी हो गया, तो गिवन एनी एप्सिलॉन, कोई भी एप्सिलॉन अगर हम लेंगे तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी वाली, यस सर। ठीक, यहाँ पे देखो एक एन मिल गया हमको, कैपिटल एन, कि उसके उसके बराबर या उसके ऊपर के सारे टर्न के लिए ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी। तो हमने क्या किया कि इस सीक्वेंस का जो एनथ टर्न था एक्सएन था, उसी का हमने एक कांस्टेंट सीक्वेंस कंसीडर कर लिया। एक बार फिर से देखो, ये फाई मैप क्या थी, फाई मैप क्या थी, कोई एक्स अगर हम एम में लेंगे तो उसके एलिमेंट से जो कांस्टेंट सीक्वेंस बनेगा उसकी जो क्लास होगी वही फाई एक्स थी, ठीक है। तो हमने क्या किया, ये जो एन लिया कैपिटल एन, उसके करस्पॉन्डिंग टर्म क्या हो गया, एक्सएन हो गया, और उस एक्सएन की जो क्लास आई, यानी ये क्या है, ये एक्चुअल में है फाई ऑफ एक्सएन, ठीक है। और सर वो जो कैपिटल एन लिए वो कोसी सीक्वेंस का डेफिनेशन वाला उठाया है, हाँ, कोसी सीक्वेंस के डेफिनेशन में जो एन यूज हुआ, कैपिटल एन निकल के आया इस एप्सिलॉन के लिए, वाला कैपिटल एन लिया, ओके सर, ठीक है। अब देखो इसकी खास बात क्या है, अगर हम डी कैप निकालें, किसके किसके बीच निकालें, एक तो हमारे पास सीक्वेंस की क्लास थी एक्स की, और दूसरा ये जो हमने नया अभी बनाया फाई एक्स एन, इनके बीच की दूरी निकालें अगर हम, तो देखते हैं कितनी आती है। दिस विल बी लिमिट एन इज गोइंग टूवर्ड्स इंफिनिटिव डी ऑफ एक्स एन एंड एक्स एन आएगी, क्योंकि इसमें तो हर जगह एक्स एन ही है और इसका एन टर्म एक्स एन होगा, समझ में आ रहा है। लेकिन जैसे जैसे एन इंफिनिट की तरफ जाएगा तो ये दूरी क्या होगी, क्योंकि ये सीक्वेंस तो कोसी सीक्वेंस की डिस्टेंस थी ना, डिस्टेंस बिटवीन एक्स एन एंड एक्स एम इज लेस देन एप्सिलॉन फॉर ऑल एन एम ग्रेटर देन इक्वल टू एन, तो दूरी और घटती चली जाएगी, जीरो की तरफ चली जाएगी, जीरो में टेंड करेगी, हाँ, तो हम कह सकते हैं कि एप्सिलॉन से कम होगी, यस सर, ठीक। तो ये दूरी क्या हो गई, एप्सिलॉन से कम आ गई। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर हम x के अराउंड एक बॉल बनाए एप्सिलॉन रेडियस की, अगर हम ऐसी बॉल बनाएंगे, ना कौन सा लेस देन एप्सिलॉन किसका डिस्टेंस, xn और xm ना, यही वाला, हाँ हाँ, देखो यहाँ पे क्या लिखे हैं, डिस्टेंस बिटवीन, ऊपर देखो यहाँ पे हम लोग लिखे हैं कि डिस्टेंस बिटवीन xn एंड xm इज लेस देन एप्सिलॉन फॉर ऑल nm ग्रेटर देन इक्वल टू n। तो अगर इस m की जगह पे कैपिटल n ले लोगे तो यही आइडेंटिटी आ जाएगी, यस सर, यस सर, समझ गया, क्यों, क्योंकि n को इन्फिनिट की तरफ ले जा रहे हैं, तो ये हमेशा नंबर ये जो आएगा वो एप्सिलॉन से कम ही आएगा, ठीक। तो चलिए, यस सर, तो ये हमने ले लिया एप्सिलॉन से कम आ रहा है, यानी डिस्टेंस बिटवीन दिस x एंड phi n जो आ रहा है हमारा वो एप्सिलॉन से कम हो गई, इसका मतलब phi ऑफ xn जो है वो इस x के क्लास के अराउंड जब हम एप्सिलॉन रेडियस की बॉल लेंगे तो उसके अंदर चला जाएगा, यही ना इसका मतलब हुआ, यस सर। बट ये जो phi ऑफ xn है वो है किसका एलिमेंट, वो तो phi ऑफ m का एलिमेंट है, phi ऑफ m और b एप्सिलॉन x के बीच का इंटरसेक्शन क्या हो गया, नॉन एम्प्टी हो गया, ये तो कह सकते हैं ना, क्योंकि फाई एक्सन क्या था, ये इसी का एलिमेंट था इस सेट का और इस बॉल के अंदर है, इसका मतलब ये बॉल इस सेट को इंटरसेक्ट कर रही है, दिस इज ट्रू फॉर ऑल एप्सिलॉन, दिस इज ट्रू
फॉर ऑल एप्सिलॉन, क्यों? क्योंकि हमने एप्सिलॉन क्या लिया था, कोई भी एप्सिलॉन लिया था और हमने दिखा दिया कि ये बॉल इसको इंटरसेक्ट कर रही है. व्हाट डज इट मीन? हेंस फाई एम बार इज इक्वल टू एम कैप. तो ये डेंस हो गया, ठीक है ना. डेंस कब होता है? जब लिमिट पॉइंट हो जाता है. तो ये क्या हो गया, ये जो एक्स है जो कि हमने कहां पे लिया था, हमने लिया था बी में लिया, ये जो एक्स लिया था हमने एम कैप में लिया था जो कि फाई एम का एलिमेंट नहीं है. और ये एक्स कैप क्या हो गया, एक्स कैप जो है फाई एम का लिमिट पॉइंट हो गया इस डिफिनेशन से. इसका मतलब क्या हो गया, एक्स जो है ये क्लास ऑफ एक्स फाई एम के क्लोजर में होगा. यानी एम कैप का हर एलिमेंट क्या है, फाई एम के क्लोजर में. यानी एम कैप क्या हो गया, फाई एम के क्लोजर में चला गया. तो दोनों बराबर आ गया. सो फाई एम का क्लोजर एम कैप हो गया. सो दिस प्रूव्स द क्लेम, दिस प्रूव्ड. तो हम लोग को क्या बच गया हमारे पास दिखाने के लिए, हमको दिखाना बच गया कि एम कैप डी कैप इज एक कंप्लीट मैट्रिक स्पेस. तो इसको हम लोग कल दिखा लेंगे, दैट एम कैप डी कैप इज ए कंप्लीट मैट्रिक स्पेस. सर थोड़ा एक सेंटेंस, सर थोड़ा एक लाइन समझा दीजिएगा. डी कैप ऑफ क्लास ऑफ एक्स और फाई ऑफ एक्स एन वाला सर, थोड़ा लाइन को इंटरसेक्शन सर ऊपर. हाँ बोलो, ये वाली लाइन. यस सर, यस. देखो ये जो है डिस्टेंस बिटवीन एक्स एंड दिस पॉइंट इज लेस देन एप्सिलॉन. इसका क्या मतलब हुआ कि अगर हम x के अराउंड एप्सिलॉन रेडियस की बॉल बनाएंगे तो उसमें ये पॉइंट आ जाएगा बाय डिफिनेशन ऑफ बॉल. यस, इसलिए हमने लिखा कि फाई ऑफ एक्स एन बिलोंग्स टू ए बॉल ऑफ रेडियस एप्सिलॉन सेंटर्ड एट ब्रैकेट x. लेकिन ये जो पॉइंट है फाई एक्स एन, वो m का पॉइंट है, फाई m का पॉइंट है. तो इसका मतलब फाई एम और इस बॉल में इंटरसेक्शन है. सर नीचे वाला तो स्टेटमेंट सर इंटरसेक्शन तो समझ रहे हैं सर, वही नहीं समझ. ओके सर, ओके. ये समझ में आ गया ना? ठीक, चलिए. तो आपको क्लियर हो रहा है चीजों को? एक बार और इसको पढ़ के देखिएगा तो और क्लियर होगा. सर मेरा पिछला पुराना डाउट था सर. हेलो. यस सर,